प्लग पेस्ट लगाकर SMD की हीट रखेंगे 335 और एयर रहेगी 60 की। धीरे धीरे सॉकेट के ऊपर एयर मूव करेंगे, जिसके बाद चिमटी की मदद से सॉकेट को उठा लेंगे। प्लग पेस्ट लगाकर डीसोल्डरिंग अच्छे से विक करना है, जिससे कि अपना जितना भी एक्स्ट्रा वो है निकल जाए। डीसोल्डरिंग वायर घुमाने के बाद थिनर से अच्छा से इसको साफ करेंगे। साफ होने के बाद सॉकेट को प्रॉपर तरीके से रखेंगे। इस पे चारों कोनों पर प्लग पेस्ट लगाकर आयरन की मदद से इसको सोल्डरिंग करेंगे। इस तरीके से आप आसानी से प्रॉपर सॉकेट लगा सकते हैं। इसको लगाने में आपको कोई तकलीफ और परेशानी नहीं होगी। एक्स्ट्रा कोई भी काम बढ़ने वाला नहीं है, प्रॉपर तरीके से काम होगा। जय श्री राम।